हेलो गाइस, क्या हाल है? ठीक हो? ये चेक करो, अभी डीजल आ गया, डीजल टैंकर आ गया। अभी हम डीजल को जा रहे हैं। ये डीजल टैंकर है, तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये डीजल टैंकर आ गया, डीजल हम अभी डीजल डालेंगे। सही है, ये डीजल का काम शुरू, डीजल स्टार्ट हो गया। नाल तक जो गड्डियाँ लैन लग गया, बारी बारी डीजल पासों। आज मौसम भी खासा बदल आ जाएगा, खासा बदल आया, चेक करो तो बारिश आने ने इम्कान हो। अड्डा एक और आ गया डीजल पाने वास्ते। ओके, लाइक शेयर करो गाइस, कमेंट करो तो लाइक कीता करो लाजमी। ओके गाइस, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मिलता। ओके करो। हेलो गाइस, क्या हाल है? ठीक हो गाइस? ये देखो, ये अभी काम स्टार्ट है लेकिन डीजल के लिए रुके एक्सपर्ट तले आसी।